तो हेलो गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ ग्रेट गेमर। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ऑटोमेटिक कुक फार्म। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब के साइड में बेल नोटिफिकेशन का आइकन होगा, उसको ऑल पे प्रेस कर देना। इससे आपके पास ऑल नोटिफिकेशन, आप हमारी कोई भी न्यू वीडियो आएगी तो वो आपके पास आ जाएगी। अब यहाँ पे अपने क्राउच करके होपर लगा देंगे, चेस्ट के साथ लगा देंगे। इसके बाद अपने यहाँ पे लगा देंगे क्राउच होके स्लैब। फिर अपने लगाएंगे डिस्पेंसर लगा देते हैं। गाइस देखना, इसका फेस आगे होना चाहिए डिस्पेंसर का। हाँ, एक ग्लास लगा के उसके बाद अपने यहाँ पे लगा देंगे डिस्पेंसर। इसका फेस आगे होना चाहिए, ये तो गलत लग गया, उसको स्लैब हटानी पड़ेगी। इसको आइए वापस से अपने स्लैब लगा देंगे क्राउच होके। ओके गाइस, इसके बाद हम करेंगे, फिर अपने यहाँ पे लगाएंगे होपर लगाएंगे। अब अपने गलती से लग गया गाइस, यहाँ पे वापस से अपने ग्लास लगा देते हैं। अब होपर लगाएंगे यहाँ पे, इसके साथ अटैच कर देंगे डिस्पेंसर के साथ। ओके गाइस, 1 2 3, ओनली 3। ओके गाइस, इसके बाद अपने इसके नीचे भी ग्लास लगा देंगे। इसके नीचे ग्लास लगाने के बाद अपने यहाँ पे साइड में पूरा ग्लास से 3 लेयर ऊपर कवर कर देते हैं। ओके गाइस, 1 2 3 1 2 3। इसके बाद गाइस एक सेकेंड, ये कवर हो जाए, बस ये कवर हो जाए जल्दी से। फिर आपको अगला स्टेप बताता हूँ। यार ये 4 हो गया, क्या हो रहा है। बस 3 लेयर करनी है अपने को। इसके बाद अपने को करना है, अब इसके बाद अपनी चेस्ट के ऊपर भी ऊपर से ग्लास को कवर कर देंगे। इसके बाद डिस्पेंसर के ऊपर अब यहाँ पे अपने डालेंगे लावा डाल दिया। अब यहाँ पे अपने लगाएंगे स्लैब लगा के, फिर अपने लगा देंगे ट्रैप डोर। ओके गाइस, फिर यहाँ पे भी अपने को ये लगाने पड़ेगी, ट्रैप डोर लगाने पड़ेगी। उससे पहले अपने चिकन स्पॉन कर देते हैं। गाइस आप है ना, वैसे लीड से लेके, मैं तो ये क्रिएटिविटी में बना रहा हूँ, अगर आप लीड से लेके चिकन यहाँ पे ला सकते हो, उसके बाद ये वर्क ज़रूर करेगा। ओके गाइस, ऊपर लगा देते हैं, कोई बात नहीं। इसके यहाँ पे स्लैब लगा देंगे अपने, इसके स्लैब के साइड में लगा देते हैं। लग गया, ये हटा देते हैं दोनों। यहाँ पे ये भी हटाने के बाद फिर यहाँ पे अपने चिकन स्पॉन कर देंगे। आप एक लाके बोल उनको, उसको खाना खुआ के आप बढ़ा सकते हो। ओके गाइस, इतना बहुत है। अब यहाँ पे अपने ग्लास को निकालेंगे यहाँ से, डिस्पेंसर इसके साइड में। ओके गाइस, फिर ये ग्लास और तोड़ देते अपने। फिर इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे रेस्टोन लगाने के बाद गाइस ये ध्यान से देख लेना, ये रेस्टोन रिपीटर के ऊपर अपने को खड़ा होना है, क्राउच होके। फिर यहाँ पे रिपीटर ऐसे साइड में ऐसे निकालना है, इसके ऊपर खड़े रख के लगाना है, वरना ये देख लो ऐसे अटैच ही नहीं होगा रेस्टोन। ओके गाइस, अभी अटैच नहीं होगा ना, अब मुझे इसके ऊपर खड़े रख के फिर लगाना पड़ेगा। ओके गाइस, फिर इसके बाद यहाँ पे अपने इसको अटैच कर देते हैं और यहाँ पे रेस्टोन लगा देते हैं, रेस्टोन टोस्ट लगा देते हैं। अरे वो यहाँ पे 1 2 3 5 4 1 2 3 4 वाली है ना, यहाँ पे टॉर्च को आगे करनी है। ओके गाइस, ये बीच में से टॉर्च हटा देते हैं और यहाँ पे ये हटा के रेस्टोन लगा देते हैं। इसके बाद गाइस मैं तो है ना, ये अपने एग देंगे ना, वो इसके डिस्पेंसर के अंदर आएगा। मैं एग एक बार क्रिएटिविटी में ले लेता हूँ, आप वो तो एग देते रहेंगे, इसलिए मैं आपको वीडियो दिखाने के लिए कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा लेट ना हो। अब ये देखो, इसमें बच्चा पैदा हो गया। अब इसके अंदर अपने ट्रैपडोर को खोलेंगे। ये पहले स्लैब हटा देते हैं, ट्रैपडोर को खोलेंगे। अब यहाँ पे मैं ना सीड्स ले लेता हूँ तो आपको दिखाने के लिए कि ये एक वर्क किट है या नहीं है। ये जैसे जैसे बड़ा होएगा उसके बाद ये अपने आप ना बिग होके अपने आप मर जाएगा, फिर ये अपने को कुक चिकन दे देगा। ओके गाइस, अब यहाँ पे पहले क्लियर कर देते हैं वेदर। अब देखो गाइस आ गया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो